محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي وللصواب. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره من البلاغين. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما قال. الله آپ کا شکر ہے، اللہ آپ کا شکر ہے، اللہ آپ کا شکر ہے. میں نے بہت دفعہ کہا، آج پھر کہتا ہوں یہ بات، کہ اللہ رب العزت کسی شخص کو بھی کوئی بھی نعمت دے تو اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے. اور ذکر کی مجلس کی جو نعمت ہے، یہ تو اتنی بڑی نعمت ہے کہ اگر انسان کو ساری دنیا مل جائے، ساری دنیا، اس کی قیمت وہ نہیں ہے جو اس کی ذکر کی مجلس کی. کل جو ہماری مجلس ہوئی تھی اس میں میں نے دو باتیں عرض کی تھی. حضرت شیخ حدیث مولانا زکریا رحمہ اللہ نے اپنے خاص لوگوں کو یہ دو باتیں عرض کی تھی. ایک بات یہ عرض کی تھی کہ موت کو دل سے یاد رکھو. اس پر کل بہت مفصل میں نے بیان کر دیا، اور انشاءاللہ ایک دو دن میں آپ لوگوں کو مل جائے جو لوگ نہیں تھے میرے سے. دوسری بات حضرت نے عرض کی تھی یہ کہ ہر وقت اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر. پہلی بات میں کر چکا ہوں، آج رہا ہے دوسری بات کرنے. اللہ پاک فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو. یہ بات میں نے بہت دفعہ عرض کی ہے، آج پھر عرض کرتا ہوں. جب ہم کہتے ہیں نا ایمان والو، اس کا مطلب ہے اللہ یہ کہہ رہا ہے میرے چاہنے والو. ہمارے ڈاکٹر صاحب عبداللہی صاحب رحمہ اللہ اس کو اسی سے تعبیر کرتے تھے، اے میرے بیٹے. کوئی کہے میرے بیٹے انس ادھر آؤ، میرے بیٹے نوید ادھر آؤ، تو باپ کی شفقت محبت اسی نظر آتی. ایسی اللہ کی شفقت ہے، اے ایمان والے جس نے مجھے اپنا رب مان لیا. یا الذین کفروا تھوڑی کا ہے، یا الذین آمنوا، آمنوا جو میرے اوپر ایمان لے آیا، جس نے مجھے اپنا رب تسلیم کر لیا. اور یاد رکھیں قرآن مجید میں تقریباً 87-88 جگہ پر ایمان والوں سے خطاب ہے. یہ 87-88 جگہ پر جب بھی آمنو آئے گا، قرآن مجید میں جب بھی آمنو آئے گا تو اس کے پیچھے ایک زبردست کام آئے گا. یہ کام کرو جب بھی قرآن، آپ کسی بھی آمنو کو اٹھا کے دیکھیں نا، یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو روزہ رکھو، کام ہے. یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو لم تقولون ما لا تفعلون، جو تم کہتے ہو کرتے کہ نہیں. یا ایھا الذین آمنو استعینوا بالصبر والصلاۃ، جب کوئی مشکل آئے پریشانی آئے تو کیا کرو، نماز پڑھو اور صبر کرو. ہاں جب بھی آمنو آئے گا، پورے قرآن مجید میں کہیں آپ آمنو دیکھیں گے نا تو اس کے پیچھے ایک حکم ہے. یہاں کیا حکم ہے؟ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو اذکر اللہ کا ذکر کرو. کیسے؟ ذکرن کثیرا، کثرت سے کرو. 24 گھنٹے تمہارا کام یہی ہونا چاہیے، 24 گھنٹے
one come here. और कोई काम नहीं कर, एक जगह कौमी में अल्लाह मुनाफिकों की निशानी बता रहे, इन मुनाफिकीन पांचवा सिपारा आखिरी रुकू जाके देखो, ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم فاذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. منافق وہ لوگ ہیں جو تھوڑا سا ذکر کرتے. اب بتائیے اب آپ کہتے ابھی تو میں تو سو دفعہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوں, سو دفعہ سبحان اللہ پڑھتا ہوں, سو دفعہ صفا کرتا ہوں, سو دفعہ اور کیا کریں گے؟ اللہ کہہ رہا ہے یہ قلیل ہے. ولا یذکرون اللہ الا قلیلا. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ آتے ہیں کہ جب بھی حضرت سے کوئی ملنے آتے تھے سفر کر کے کوئی مرید, تو جب حضرت سے ملا السلام علیکم خیریت سے ہیں, کیا نظم ہے مطلب کیا پروگرام ہے؟ حضرت میں تین دن رکوں گا اور پھر انشاءاللہ ہی رہا. اچھا ٹھیک ہے اب آپ جائیے, آپ 40,000 دفعہ اسم اعظم کر کے پھر ملے گا. کتنی دفعہ؟ کیوں بھائی؟ وہ تو گھر سے نیت کر کے چلا ہے کہ میں حضرت شیخ سے ملنے جا رہا ہوں. اب اس میں کیا ہماری یہ آئے نا راستے میں, اس میں بے انتہا گندگی ہوگی, تمہاری آنکھیں کل گئی ہوں گی, کان تمہارے کچھ سنا ہوگا, دماغ نے کچھ سوچا ہوگا, کوئی خصوصی گاڑی نظر آئی ہوگی, کوئی خصوصا بنگلہ نظر آیا ہوگا. مطلب اس 40,000 سے کیا ہوگا کہ وہ گندگی ختم ہو جائے گی, پھر آنا میرے پاس ملنے کی. اللہ اب سوچے ذکر کی کیا قیمت ہے. حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمہ اللہ, حضرت جی مولانا الیاس صاحب جو تبلیغی جماعت کے بانی ہیں, وہ جب ادھر ادھر جاتے تھے ملاقات کے لیے, مطلب جب بھی وہاں جانا ہے حالانکہ دیکھ نیک کام ہے سب کچھ, لیکن اس کے بعد کچھ سفر کے بعد دو دن چار دن چھ دن کا جب واپس آتے تھے نا, تو فرماتے تھے بھائی میرے دل میں گندگی آ گئی ہے, میں رائے پور جا رہا ہوں اللہ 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 کرنے کے لیے. اللہ اکبر کبیرہ. بھائی وہ تو نکلی لگ رہی, لیکن جو راستے میں تو بہت ساری چیزیں اچھی ہوتی ہیں نا. کیا کہتے تبلیغ والے جب جاتے ہیں چار آدمی گیسٹ کرنے کے لیے, پھر واپسی میں کیا کہتے ہیں؟ واپسی میں استغفار کرتے رہنا. کیوں؟ غلط کام کر گیا ہے. نہ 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 نہ, اللہ نے کریم مسئلہ غلط کام نہیں کیا, بلکہ یہ بات اسی عرض کی جا رہی ہے کہ جب واپس آئیں تو اپنے کیے پر خوش نہیں ہونا, بلکہ ندامت کے ساتھ اللہ جیسے کرنا چاہیے تھا ما عبدنا کا حق عبادت, میں نے ایسے نہیں کیا اللہ مجھے معاف کرے. لیکن ہمارا معمول کیا, ہم مسجد میں جاتے ہیں, مسجد میں گیا تھا بھائی کل بھی رات میں مسجد میں گیا تھا بھائی, او بھائی تو نہیں گیا تھا اللہ تجھے لے کر گیا تھا, یہ اللہ کی مہربانی بس ہے. تو میں آپ کو آج سمجھانا یہ چاہ رہا ہوں کہ شیخ العزیز مولانا ذکر رحمہ اللہ نے دو باتیں عرض کی تھی کہ کامیاب شخص وہ ہے, عقل مند آدمی وہ ہے جو ان دو باتوں کا ہر وقت خیال رکھے. نمبر ایک, موت کو دل سے یاد رکھے. آج میں اس پہ بالکل بات ہی کر رہا اس لیے کہ میں کٹ وقت. دوسری بات ہے فرمائی کہ ہر وقت ہر آن ہر گھڑی آپ کی زبان پہ اللہ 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 ہونا چاہیے. موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام, یہ نبی ہیں اور موسیٰ کلیم اللہ ہیں. اللہ سے کہہ رہے اللہ مجھے کوئی ایسا ذکر دے دے جو خاص ہو بس میرے لیے اور وہ میں آپ کو یاد کروں. تو اللہ نے فرمایا موسیٰ لا الہ الا اللہ کہا کرو, لا الہ الا اللہ کہا کرو. موسیٰ نے کہا اللہ میں تو ایسے ہی چاہتا ہوں, یہ تو سارے لوگ کہہ رہے ہیں, یہ تو سارے لوگ کہہ رہے ہیں, مجھے کوئی خاص خاص چیز عطا کر جائے, خاص چیز عطا کر. پر میں موسیٰ لا الہ الا اللہ کہا کر,
फरमाया ये है तो बहुत खास लेकिन हमने इसको आम कर रखा है। असल में आप यकीन करें हमें ना इसका अंदाजा नहीं, मैं कसम खा के कहता हूँ आपसे, हमें इस ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का अंदाजा नहीं। वो तो क्यामत वाले दिन पढ़ते चलेगा, एक ला इलाहा इल्लल्लाह एक पढ़ने में रख दो और सारी दुनिया का माल मचा सारी चीज एक जगह रख, एक ला इलाहा इल्लल्लाह भारी। हम असल में ला इलाहा इल्लल्लाह को समझ नहीं रहे। हाँ हाँ ठीक है ठीक है, ला इलाहा नहीं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत असली चीज है, बहुत असली चीज है। अल्लाह मुझे आपको इसका यकीन नसीब फरमा दे। ये जो बार बार जो लोग मुझसे बैठ जाते हैं, असल में लोगों में जस्तजु नहीं ना, काम की बढ़ने की इस्तेदात है लेकिन लेने के लिए तैयार नहीं है। कोई नहीं कहता आगे अजीत मुझे जिक्र दे दें, मैं हैरान हुआ। आप यकीन है हम अजीत शेख के पास जब गए थे एक बैच होने के लिए 2000 में, मैं मक्का जाके बैच होके आया था, उसी वक्त मैंने कहा अजीत मेरी कुछ हो जाए, अजीत ने कुछ तफसीलात बता दी। वो जब हजरत यहाँ करा दिया फिर पीछे लगे अजीत कुछ और दे दें, हाँ देंगे देंगे ये करते रहो। फिर एक दो मैं हजरत के साथ वहाँ पे सब फैसलाबाद में एहतिकाफ में थे, मैंने हजरत से फिर कहा वो तस्बीहात दें, तो हजरत ने हमें 12 तस्बीहात जिक्र की, यानी कि ये हमारी चाहत पे दी। हाँ आप ये मत समझो कि शेख साहब पीर साहब जो है ना वो आपको खुद देंगे, ये तो आपकी जितनी जस्तजू होगी उतनी ही मिलेगा आपको। हमारे शेख रहमत अल्लाह फरमाया करते जब बैत करने लोग करते थे ना, बैत करने के बाद कहते थे भाई ये पर्चा मैं दे रहा हूँ उसको अच्छी तरह पढ़ लो और उस पर अमल करो, और फिर फरमाते थे शेख कुछ देता नहीं किसी को, शेख कुछ देता नहीं किसी को। हाँ ये तो मुरीद पर डिपेंड करता है वो खुद कितना लेना चाहता है। फिर मिसाल दे देते कि ऐसे जैसे वो हैंडपम्प होता है ना, ऐसे जोर जोर से चला गया तो पानी आएगा, तो जितना अल्लाह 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 करोगे उतना तुम्हारा ईमान बढ़ना शुरू हो जाएगा। अब किसी में हम जस्तजू देखते ही नहीं, क्या करें। मुझे तो बड़ा दिल चाहता है मैं सब लोगों को 12 तस्बीहात दूँ, भाई ये 12 तस्बीहात करो, 12 तस्बीहात में जो मजा है ना वो आपको मालूम नहीं। जब दो दफा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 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 अल्लाह अल्लाह जब कहोगे ना, फिर अंदर की जितनी गंदगी से साफ होना शुरू हो जाएगी। ना आते हैं ना पूछते हैं, देखो याद रखो ये कानून समझ लो अल्लाह का, अल्लाह दुनिया बगैर मेहनत के दे देगा। अल्लाह ने दुनिया के लिए कहीं नहीं कहा कि तुम मेहनत करो मैं तुम्हें दूंगा। अल्लाह ने कौमी में कहा कि जब माँ के पेट में बच्चे होते मैं लिख देता हूँ, खलकना नुत्फत अलका फखलकना अलका मुज़गा फकसवना अल-अज़ाम लहमा, जब ये तैयार हो जाता उसके बाद इसको इतने पैसे मिलेंगे, ये इतना बड़ा होके मरेगा, ये सब अल्लाह ने लिख दिया। तो माल अल्लाह बगैर मेहनत के दे देंगे, और हम देख रहे दुनिया में ऐसा हो रहा है। अब्बा सारी जिंदगी सऊदी अरब में रहे, अब्बा सारी जिंदगी सऊदी अरब में रहे, माल कमाते रहे और यहाँ बच्चों को बेचते रहे, बच्चे पढ़ते रहे लिखते रहे। अब्बा मर गए, वो जितना पढ़ा लिखा और जो मकान बनाया वो सब बच्चों को दो मिल गए, इसके लिए कोई मेहनत करनी पड़े। आपके सामने आप खुद देखिए अपनी जिंदगी में, मैं तो अपने सामने देखता हूँ सैकड़ों लोगों को मैं बता देता हूँ कि इसने इस माल के लिए कोई मेहनत नहीं की है, इसके बाप पैसा मारे हुए, लेकिन दीन बगैर मेहनत के नहीं आएगा। ये मैं आपको बता दूं, आज मैं यहां बैठा हूं ना, कल को मैं मर जाऊं और मेरा बेटा आलिम ना हो, आप उसके यहां बैठाओगे? बताओ बैठाओगे? कोई भी नहीं बैठाएगा। अरे यार ये इंजीनियर साहब है, हाँ होंगे इंजीनियर साहब, इंजीनियर जो आलिम का मकाम है वो नहीं। इसका मतलब ये कि अल्लाह ने दीन को मेहनत से मजबूत कर दिया,
जो जितनी मेहनत करेगा, जो जितनी मेहनत करेगा, मैं कल रात भी ये बात कह रहा, आज भी ये बात कह रहा हूं, जब अम्मा अब्बा चचा ताया पोपा बेटी बीवी कोई मर जाए ना, आप यकीन करो उसकी कब्र पे जाने के लिए शुरू में 2 दिन 4 दिन 10 दिन तो बड़ा शोर शराबा होता है, उसके बाद लेटा हुआ खामोश, अब इंतजार कर रहा है बेटा आएगा। बेटी को बोलते थे भाई आज फुर्सत नहीं, कल मैं रात को निकल रहा था मजलिस करके, तो एक साहब से मैंने पूछा क्या हुआ आपका बेटा नहीं आया, रांची आ गए कहाँ आ गए, फिर मुलाकात। और हाफिज साहब वो तो रात को 12 बजे करा था, या जो जिंदगी में तुम्हारे घर में रहकर तुमसे नहीं मिल रहा, तुम जब कब्र में चले जाओगे तो वापस आएगा? मैंने कहा देखो शेख रामोला ने क्या नजम बनाए, क्या नजम बनाई मन से, कब्र में जाने के बाद बगैर किसी बात के खाना है बिरयानी पुलाव पिज्जा कोल्ड ड्रिंक सेब केले सब कुछ मिल रहा है। हजरत ने 206 लोगों को खिलावत दी, अपनी जिंदगी में पूरी टीम तैयार कर ली, कराची में लाहौर में इस्लामाबाद में पाकिस्तान में बांग्लादेश में सऊदी अरब में दुबई में शारजा में इंग्लैंड में साउथ अफ्रीका में सब जगह टीम तैयार कर ली। अब वो लोग काम करो, तुम काम करो पैसे मुझे मिलते रहेंगे। अब वो सारे लोग जिक्र की मजलिस कर रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह इल्लल्लाह, कहाँ जा रहा भाई? आप अपने बेटे को क्या करके जा रहे हो बताओ? आप जितने भाई बैठे हो यहाँ पे मुझे बताओ, आप अपने किसी बेटे को आपने हाफिज बनाया, आलिम बनाया, मौलवी बनाया? नहीं बनाया। बस आपके जहन में एक एक टारगेट है, एक टारगेट, मेरा बेटा जो है पैसे दुनिया बन जाए उसकी। अल्लाह वालों की नजर दुनिया पर नहीं होती, अल्लाह नजर नहीं होती कि किस तरीके से मेरी कब्र बन जाए। खबर कैसे बनेगी? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह की मोहब्बत दिल में बिठा लो और अल्लाह के माँ सिवा जितनी मोहब्बत है वो दिल से निकाल दो, बस फिर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह की मोहब्बत आए, अल्लाह की मोहब्बत आए। ये इसलिए इतना जोर दिया जाता है, इसलिए जो 12 तस्बीहात का जिक्र है ना, ये बाकायदा मैं कल भी कह रहा था, आप यकीन करें शेख रहमान ने जब से मुझे जिक्र दिया सफर में हजर में कभी मेरा सबक नहीं छूटता। ये जो मुझे हजरत ने 12 तस्बीहात और 13वां अल्लाह अल्लाह की जो इसमें आजम की तस्बीह है वो हजरत ने एक दफा मुझे बताई कि भाई ये कर लीजिएगा, दूसरे साल मैंने फिर कहा हजरत पर मैं बस आपके पास काम बहुत सारा ये कर दिया करेगा, मैं कहीं हजरत बता दें तो उन्होंने अच्छा अच्छा 1000 दफा इसमें आजम ये भी कर लिया कर, फिर जब दूसरी दफा मैंने फिर कहा अच्छा चलो 1000 दफा और कर लिया कर। हाँ हमें शौक ही नहीं है, जी यार हाफिज साहब चले गए बस जिक्र में मजलिस में आ गया बहुत बड़ा काम, नहीं बहुत बड़ा काम नहीं मेरे भाई, मैं बार बार लोग अपनी बाकायदा हजरत हजारवी साहब रहमतुल्लाह अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, आप यकीन करें मुझसे कहा करते थे कि भाई जितनी दफा आपने दुरुस्ती पढ़ा ना या पढ़वाया वो मुझे वीकली रिपोर्ट किया करें लिख कर भेजा करें, आप यकीन करें मैं बाकायदा उनके मोबाइल पे ना यहाँ से मैसेज भेजा करता था, कहते इतना अगर इतना दुरुशी हो गया इतना दुरुशी हो गया, आपको पता तो चले कि आप कर क्या रहे हो। आप देखो अजय हजारवी रामोल्ला चले गए दुनिया से, अजय के कितने खुलफा हैं उसमें से एक सियाकार मैं भी, वो जितना दरूद शरीफ पढ़ा जा रहा है जितना जिक्र किया वो बगैर बात के हजारवी साहब को भी पहुंच रहे हैं बगैर बात करे अब जब मक्की से, भाई आप भी तो कुछ सजदा करो यार कि आपकी कब्र में जाने के बाद हर रोज अंडे पराठे आते रहे कैसे आएंगे, वो अंडे पराठे शेख ही होगा। ला इलाहा इल्लल्लाह कोई कामी पड़ेगा, कोई सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाह अज़ीम पड़ेगा, कोई इस्तिग़फ़ार करेगा, कोई दुरूद पड़ेगा, वो या आपको कोई परेशानी हो सख्त तरीन तकलीफ सख्त तरीन परेशानी हो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना यूनुस अला नबी जिना अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मछली के पेट में चले गए कितने अंधेरे थे भाई, 4 अंधेरे बताए थे, 4 अंधेरे
वो किसी दिन मैं आपको तफसील से बताऊंगा, लेकिन वहां पे यूनुस अला नबी अस्सलाम क्या करें, ला इलाहा इल्ला अंत सुभानक इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन, अल्लाह करके वहां पर भी अल्लाह की ज़िंदगी बयान कर। अल्लाह फरमाते हैं कुरान मजीद में 23वीं सिपारे में कि फलाउला अन्नहु कान मिनल मुसब्बिहीन अगर यूनुस मछली के पेट में जिक्र न करते तो कयामत तक हम उनको उसकी पेट में रखते। इसका मतलब यह हुआ कि सारी परेशानियों के हल ला इलाहा इल्लल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह है, सारी में किसी को कोई तकलीफ हो, कोई परेशानी हो, रिश्ता ना हो रहा हो, कारोबार बर्बाद हो गया हो, बीमार सेहतमंद ना हो रहा हो, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। पिछले दिनों हमारे काम फंसा हुआ था तो मेरे पास एक व्हाट्सएप किसी ने भेजा सऊदी अरब से, ऐसे मैं 50,000 लोगों को खुद भी बता चुका, लेकिन कभी कभी जहन में आयत करीमा की कसरत करें, हालांकि मैं 50,000 लोगों को बताता हूँ। ओ मैंने कहा भाई चलो 11,000 दफा रोज जाना हमने ला इलाहा इल्लल्लाह तो सुभान अल्लाह की दुआ में पढ़ना शुरू कर, अल्लाह ने उस मामले को आसान करना शुरू कर दिया। मैंने कहा चलो यार अब ऐसे करो आज से 11,000 मतलब रोजाना दुरुशी पढ़े, 11,000 दफा रोजाना दुरुशी पढ़ना शुरू कर। अभी 5-6 दिन पहले हजरत हजारवी रहमतुल्लाह का एक मुझे क्लिप मिल गया और उसमें उन्होंने हजरत शेखुल हदीस माना जिक्र रहमतुल्लाह के हवाले से ये जिक्र किया कि हजरत तिमरुद्दीन ने एक पूरा जहाज चार्टर किया और वो दूसरे मुल्क जाना चाहते थे, 30-40 लोग होंगे, और वो हजरत उसमें सवार कर दिया, सवार हो गए सब लोग और चले गए। अब जब उतरने वाले थे रनवे पर तो नीचे की लाइट बंद, रनवे की लाइट बंद, तो उसने कैप्टन ने कहा बुला के कि भाई मुझे रनवे नजर नहीं आ रहा और मामला बहुत ख़राब है, मैं जहाज अगर नीचे उतारता हूँ अब मुझे वालों ने खुदा न खाते ही किसी आबादी में ना गुजर उतर जाए, उसको तो रनवे बहुत बड़ा चाहिए ना, ये मुश्किल है, समझ में नहीं आ रहा। तो लोगों ने मशवरा किया क्या करें, हजरत शेख को बताया नहीं बताया, हाँ बता लो फोन कर, यह हजारवी साहब रहमतुल्लाह ने कहा मैंने बयान सुना, हजरत शेख अजीज को जैसी बताया ना तो मैं सब लोग जरूरी तुझे ना पढ़ना शुरू कर देगा। और फिर ये फरमाया साथ साथ में हजरत ने ये बात भी कही कि वो मेरे महबूब सरकारी द्वारा से फरमा रहे मेरे महबूब उसे नमद मदनी वाला वजीफा क्यों नहीं करते, अल्लाह के रसूल ये कह रहे हैं उसे नमद मदनी को कि वो मेरे महबूब है, मेरे महबूब हुसैन अहमद मदनी वाला वजीफा क्यों नहीं कर रहे, मतलब हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह जो वजीफा क्यों नहीं कर रहे, मतलब दुरूदी तुंजीना क्यों नहीं पढ़ रहे। और कहते हैं कि दुरूदी तुंजीना सबने पढ़ना शुरू कर दिया, अभी 300 दफा ही पढ़ा था कि नीचे रनवी की लाइट वाइट जल गई, ये हो गया उसको गुजर गया और आराम से जान जाएंगे। मतलब कोई भी तस्वीर अल्लाह को याद करेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह सुभानक इन्नी ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह सुभानल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह, कुछ भी पढ़े मतलब ये है कि अल्लाह का जिक्र कसरत से करें, अल्लाह का जिक्र कसरत से करें, अल्लाह का जिक्र कसरत से करें। यूनुस अला नबी अलैहि सलाम को अल्लाह ये करे, इब्राहिम अला नबी जिना अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला जा रहा है वो क्या कह रहे, और दूसरी चीज भी पढ़े लेकिन बात अलग है, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, बस मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है। वो ऊपर से उनका हाथ बांध के पैर बांध के रस्सियों से वो ऊपर से कहते कि इतनी बड़ी आग थी कि ऊपर से अगर परिंदा गुजरता था ना तो वो रोज होकर नीचे आया, और उनको कैसे डाला गया होगा,
उनकी नजर कहां पर है? रिवायत में आते एक परीक्षा जिसके जिम्मे पानी बरसाना, वो ऊपर ऊपर जब वो नीचे आ जाए वहां पर आ गया, पानी बरसा दू पानी बरसा दू। तो मैं आपको अल्लाह ने भेजा है आपको जाए, अल्लाह ये है ला इलाहा इल्लल्लाह का अल्लाह ने तो नहीं भेजा, मैं खुद आपकी मदद, हाँ मुझे आपकी जरूरत नहीं, हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है, मेरा अल्लाह मेरे लिए काफी है। और इब्राहिम अल्लाह नबी ने अलैहि सलाम के अब्बा जान देख रहे अपने बेटे को कि आग में जा रहे हैं, बैठे वो कुछ कर सकते, अब वो जब आग में चले गए तो उनके हाथ में बंधी हुई जो रस्सियां थी ना वो तक जल गई। अल्लाह ऊपर से कह रहे ऊपर से बैठ, अल्लाह असल में आपको बताना ही चाह रहा हूँ कि ला इलाहा इल्लल्लाह कितनी पावरफुल चीज है। अल्लाह इस बात पर कादिर है कि आग में जलाने की सलाहियत है, लेकिन अल्लाह अगर आग में जलाने की सलाहियत को निकाल दे, अल्लाह ऊपर से कह रहे कुल ना या नार कूनी बर्दन व सलाम अला इब्राहिम, असल में ऐसे यकीन भी चाहिए। ये यहां जो हम बैठते हैं ना, आप यकीन करें, आप यकीन करें, इसका मंशा ये है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाह पर आ जाएं हर आन हर घड़ी, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुब्हानअल्लाह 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 सुब्हानअल्लाह। चले हम सब जितने यहाँ बैठे हैं अच्छी तरह गौर करें, सुबह का वोट दे दिया भाई, छह बजे तो उठे होंगे अगर फजर पढ़नी है तो, छह बजे तो लाजमी उठने आगे उससे पहले उसके बाद उठेगा जो भेजना मुश्किल है, लेकिन छह बजे तक भी अगर आदमी उठ जाए तो संजा करके वजू करके सुबह पढ़ के साढ़े छह बजे 6:40 में नमाज पढ़ सकते, सुबह 6 चले गए अब रात के 9 बज रहे 10 बज रहे 6 से 6 12 घंटे और फिर ये 16 घंटे में कितने घंटे आपने अल्लाह का जिक्र किया? चले सोचे सोचे हर आदमी सोचे बैठ कितनी दफा कितनी देर उसने अल्लाह की बात की और कितनी देर उसने दुनिया की बात की। अब जिसका जितना जिक्र होगा उतना उसका यकीन उसके दिल में है नहीं? आप डॉक्टर के पास जाएं तो वो डॉक्टर अपनी बात करेगा, वो ये पेशेंट था वो पेशेंट था ये पेशेंट था वो पेशेंट था, उसका सर खराब था उसका पेट खराब था उसका ये था उसका वो था। आप इंजीनियर के पास जाओ, इंजीनियर में ब्रिज ऐसे बनाते वो ये है वो ये है वो ये है वो ये है, मैं मकान ऐसे बनाते ये वाले दबल यूं चाहिए यूं 8 फुट चाहिए। अब अल्लाह वाले अल्लाह वाले क्या करें? वो अपनी बात करेंगे, यार वो मस्जिद बन रही है सोचो वहाँ पर मस्जिद शुरू हो जाए, वो मस्जिद से बन रहा है मैं सोचो वहाँ मस्जिद शुरू हो जाए। वो ये आज मैं बस किसी शाम किसी का फोन आया कि कल उन्होंने मुझे फ़ोन किया था किसी हवाले से, तो मैंने कहा मैं किसी काम में मशरूफ हूँ बस दुआ करें अल्लाह पाक आसानी करे, आज फिर फोन आ गया। क्या बात है, तुम दो दिन से मैं फ़ोन कर रहा हूँ आप बार बार ये कहते हैं मैं बस दुआ करने का, क्या काम क्या है मसला क्या है? मैंने कहा बस वो आप दुआ करें इंशाल्लाह जब काम हो जाएगा तो बता भाई मुझे बता दो ना क्या मसला क्या है। मैंने कहा मसला कुछ भी नहीं, 22 तारीख को यार हमारी मस्जिद की ओपनिंग होनी, मैं उसके लिए परेशान हूँ, ये काम बाकी है वो काम बाकी है ये मसला है वो मसला है वो मसला है, मतलब हर आदमी की अपनी धुन है ना। मैं कल भी या परसों भी 3-4 दिन पहले की मस्जिद से मैं कह रहा था सबकी दुकानें होती है ना भाई, एक दुकान बबरजोन में एक दुकान में सोचा हूँ तारीख रोड में खुल जाए ये, और एक दुकान में सोचा हूँ कि उसकी एक ब्रांच है ना वो क्लिफ्टन में भी खुल जाए है, हम भी अपनी दुकान खोलना चाह रहे हैं। एक मंजूर साहब के यहाँ दुकान खुली हुई, सबसे पहले दुकान जो थी सलाफीन साहब क्या थी अल्हम्दुलिल्लाह 20 साल पहले दुकान सबसे पहले स्टार्ट हुई हमारी सलाफीन साहब क्या, उसके बाद बफरजोन में एक और दुकान हो गई फिर एक और दुकान हो गई फिर एक और दुकान हो गई, आप सिर्फ बफरजोन में कम से कम 6-7 दुकानें अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। डिफेंस में लेजर दुकान है हाँ, चजाइन डॉन में लेजर दुकानें दो अल्हम्दुलिल्लाह, गुलशन इकबाल में अलहजा दो दुकानें अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी वो दुकान है वहां से माल कमा रहे, हमारी ये वाली दुकान है ला इलाहा इल्लल्लाह, यहाँ 15 आदमी बैठे हुए ला इलाहा इल्लल्लाह 1500 दफा तो ला इलाहा इल्लल्लाह होगा ना भाई, बस ये हमारी दुकान है। कल फिर वहां बैठे थे वहां पर भी इतने 10-15 आदमी थे,
20 आदमी थे, ला इलाहा इल्लल्लाह ये गए, कल हमारे यहाँ मस्जिद है वहां पे 20 आदमी 50 आदमी होंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह ये हमारी दुकान, इतवार को फिर एक जगह मस्जिद से फिर वहां पे। हर आदमी का अपना अपना मशगला है। किसी आदमी का मशगला मकान बनाना है, किसी आदमी का मशगला मकान गिराना है, किसी आदमी का मशगला दुकान बनाना है। हमारा मशगला क्या है? मैं बार बार कहते हैं ये जितनी बात मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, आप याद रखें, ये मैं वल्ला आप लोग नहीं कह रहा, मैं अपना सबक याद करता हूँ। हम जब छोटे से थे ना, पांच पढ़ते थे तो हम सबक याद करे, तो हमारे उस्ताद साहब कह रहे थे जोर से पढ़ो, हम जोर से पढ़ते। तो मैं अमूमन मिसाल देके ना समझाता हूँ आप लोगों को भी, असल में तो अपने लिए, आपके लिए। एक आदमी था मेरे जैसा बेवकूफ, वो किसी अल्लाह वाले से बैत हुई, तो वो जिस गांव में रहते ना उसके करीब बड़ी मस्जिद थी, कभी कभी उसका शेख वहां पर आते थे, तो वो जाके शेख का बयान सुनते, बयान सुन के घर आए, उसके घर में एक बकरी बंधी हुई, तो वो उसका कान पकड़ लेता और कहता कि मेरे शेख ने ये कहा, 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 फिर कान छोड़ता, समझ में आया? तो वो बकरी नहीं समझ में नहीं आया, फिर कान पकड़े, मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने ये कहा, छोड़ा, समझ में आया? नहीं, जानवर है, फिर बोला मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने ये कहा, मेरे शेख ने ये, छोड़ा, समझ में आया? नहीं, अच्छा भाई तेरी समझ में आया नहीं आया, मेरा सबक पक्का। तो असल में तो मैं अपना सबक याद कर रहा हूं, मुझे ये देखना है मैं फजर से उठा अभी तक मैंने कितना जिक्र किया। अल्हम्दुलिल्लाह अला एहसानिही, अल्लाहुम्मा लकल हम्द कुल्लु वलकल शुक्र कुल्लु। अल्लाह ने फजर भी वक्त पे पढ़ाई, उसके बाद यासीन से भी पढ़ाई, और उसके बाद कुलुल्लाह अहद जो हमारा सूरह इखलास के मामूल है अल्लाह ने वो भी कराया, और उसके बाद जो मामूलात है वो भी कराए, और वो सारा सवाब बजान को बस के और अपने शेख को सब कुछ जाके, और फिर उसके बाद थोड़ी देर के लेटा और फिर अपना अमल शुरू किया कुछ थोड़ा सा, और फिर जुमे की नमाज की तैयारी की, फिर जुमे की नमाज, फिर जुमे के बाद सूरह कहफ पढ़ी, फिर उसके बाद दुरूशी पढ़ते रहे, फिर असर से मगरिब के दरमियान अली शेख अजीम ने लिखा है कि जो पढ़ ले अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मोहम्मद अली नबी अल उम्मी व अला आलिही व सल्लम तस्लीमा, उसके 80 साल के अल्लाह गुनाह माफ कर दे। फिर वो बैठ के अमल किया, फिर इमाम साहब से बहुत दिन से नहीं मिला था, मुफ्ती उमर साहब से वहां चले गए, उनके पास बैठा तो भी दीन की बात की। फिर अभी मैं वहां से घर पहुंचे ही था तो एक साहब परी से मेरे मुंतजिर थे, उनके साथ भी चला गया, तो ऊपर बैठ गया, फिर वो भी दीन की बात, फिर मगरिब हो गई, फिर मगरिब बाद चला गया, मगरिब की नमाज के बाद है तो फिर कोई और साहब आ गए, फिर उनके साथ दीन की बात करते, अब मैं यहाँ पे बैठा और फिर दोबारा ये हो रहा, आप यहाँ से कब मालूम। हर आदमी ये सोचे कि जिस माहौल में ज्यादा आदमी रहता है उसका रंग उस पर ज्यादा चढ़ता है। हमारे ऊपर किस बात का रंग चढ़ रहा भाई, बताओ भाई, हमारे पे रंग ही चढ़ रहा, माल कहां से आएगा? माल कहां से? मेरा मकान कंस्ट्रक्शन मुझे करवाना है, पहली मंजिल बनवाना है, वो कैसे बनेगी? उसमें टाइल लगवाने, वो टाइल कैसे लगेंगे? ओ भाई कब्र की फिक्र करो, अल्लाह के वलियो, अल्लाह के वलियो कब्र की फिक्र करो। ये जो अली शेख अजीज हमारे फरमा दे के तुम्हारी जुबान हर वक्त अल्लाह के जुबान जिक्र से तर रहे का मतलब ये है, देखो याद रखो ये बात समझ लो अच्छी तरह, जब आप जिस चीज का ज्यादा जिक्र करते हो ना, रात को जब सोने लगो ना प्रैक्टिकली जगना, वहां पे कहीं माइक वाइक लगा लो। मैं अमलन बता रहा हूँ आपको, अमलन अपने कमरे में माइक वाइक लगा लो और उसको रिकॉर्डिंग सिस्टम में लगा लो, या रिकॉर्ड हो जाएगा, मैं सोचे तो कोई बात करो। तो जो आदमी दिन भर काम कर रहा होता है ना, वो रात में बीबी बराबर में फिर भी वही बोल रहे, हाँ हाँ उसको पैसे दे दो यार, दे दो, हाँ दे दो, मैंने कहा था दे दो, उससे पैसे ले लो, उससे पैसे ले लो, उससे पैसे, नहीं ऐसा नहीं। ये मैं आपको बिल्कुल अमली बात बता रहा हूँ, बिल्कुल अमली बात बता रहा हूँ। जो आदमी पढ़ने वाला था ना बच्चा,
भैया उसे नोट लेने थे, उसको नोट देने थे, भाई वो फिजिक्स के नहीं आया, वो केमिस्ट्री के नहीं आया, मतलब मुस्तकिल नहीं ऐसे ही बिजनेस मैन होगा जॉब की बात करें, नौकरी वाला होगा जॉब की बात करें, लेकिन जिगर वाला हो तो क्या करेगा। अरे शेख खारिफुद्दीन मुशा रहमतुल्लाह को हमने अपनी आंखों से देखा है। मैं 68 में दारुल में हजरत साहब होते था, आप यकीन हम लोग के पैर दबाते थे, सर दबाते थे, और जो सो रहे होते थे, सो रहे थे, खर वाले जैसे इंसान सो रहे, और अंदर से हमारे अल्लाह अल्लाह अल्लाह, यानी कि दिल अंदर से बोल रहा है अल्लाह अल्लाह अल्लाह, भैया भी सो रहा है यार, सो रहा है, लेकिन कैफियत बन जाती है। हाँ कैफियत बन जाती है। कुरान मजीद इसको इस तरीके से कहता है, ये बात आज अच्छी तरह समझे, जिक्र की अहमियत है क्या। दुनिया में जब कोई आदमी आता है ना, जो अभी किसी से मिलना भी नहीं चाहता ना, उसको देखा मजबूरी यार, सब लोग बैठे आइए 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 हजरत आइए आइए, ये मुनाफ़ा इसको कहते हैं, दिल नहीं चाह रहा, लेकिन अब सब लोग यार ये आने का वक्त है यार, इस वक्त आइए आपके काम में मशहूर है, आइए आइए हजरत आइए आइए, मैं आपको इंतजार कर क्या मिलेगा यार। दुनिया में मोनोब्रिंग हो गई ना, खबर में नहीं होगी। हाँ ये मैं बता दूं आपको, खबर में नहीं होगी, वल्लाह लाजिम खबर में नहीं होगी। खबर में तो वो होगा, खबर में तो वो होगा जो तुम्हारे दिल में होगा, खबर में वो होगा जो तुम्हारे दिल में होगा। कुरान मजीद इसको सही से कहते हैं वहुस्सिला मा फिस्सुदूर, जो तुम्हारे दिल में वो बाहर आएगा। अगर तुमने दुनिया में अल्लाह का जिक्र कसरत से किया होगा, अल्लाह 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 अल्लाह, अगर अल्लाह के हुक्मों को माना होगा, तो जब सोते हुए खबर में उसके जिस्म में रूह डाली जाएगी और मन के नेकी से मन रब्बुक, अगर उसने दुनिया में अल्लाह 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 होगा ना, तो फोन लिखने का मुझे रब्बी अल्लाह नहीं, क्योंकि मुझे मुनाफ़त कब्र में नहीं चल सकती ना, वो जो दिल में होगा वही बाहर आएगा। ऋषि ने एक दफा बयान में कहा था, किसी अल्लाह वाले ने कहा कि ये दिल जो ना, इसकी मिसाल ऐसे जैसे हंडिया और जुबान ऐसे जैसे चम्मच, तो जो हंडिया में होगा वो बाहर निकलेगा, अगर हंडिया में दाल पकी जाए तो मुर्गी निकलेगी, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। तो अगर आपके दिल में अल्लाह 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 की रट लगी हुई होगी, अल्लाह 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 की मोहब्बत होगी, तो जुबान से निकलेगा रब्बी अल्लाह बस। लेकिन ये मैं बता दूं आपको, सिर्फ जुबान का मसला नहीं है, आपके कान भी अल्लाह के जिक्र से मुअत्तर रहे हर वक्त, आप किसी की गइबत ना सुने तब कान पाके, आपका पूरा हमारे शेख रहमतुल्लाह, आप यकीन करें इस बात को इतनी ताकीद से कहते थे कि जब इंसान अल्लाह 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 कसरत से करते ना, तो इसकी सोचें बदल जाती हैं, इसकी ख्वाहिशात बदल जाती हैं, इसकी उमंगें बदल जाती हैं, हर आन हर घड़ी बब अल्लाह की बात सोचेंगे, जो कोई काम उन्होंने अल्लाह ने कर दिया, यानी कहेगा मैंने किया, उन्होंने अल्लाह ने कर दिया, अल्लाह की मेहरबानी, अल्लाह ने कर दिया, अल्लाह ने कर दिया, अल्लाह ने कर दिया। अभी मजलिस लगी हुई बैठे हुए हम 10 आदमी 15 आदमी 20 आदमी जिक्र हो रहा है। एक रिवायत में आते हैं कि जो दुनिया में फरिश्ते हैं ना, अल्लाह ने कुछ फरिश्तों की ड्यूटी लगाई कि जहाँ पे अल्लाह का जिक्र हो तो वहाँ चलना, वो जाके ना दूसरे फरिश्तों से भाई इधर आओ, भाई इधर आओ, भाई इधर आओ, यहाँ पे मस्जिद छोड़ी, इधर आओ इधर आओ इधर आओ, तो आया नहीं। और जिक्र की जब मस्जिद खत्म होती तो अल्लाह के पास जाती, अल्लाह सब जानते हैं, अल्लाह सब जानते हैं, फिर भी अल्लाह पूछे भाई कहाँ जा रहे हो,
ये अल्लाह फखर कर रहे हैं, हाँ ये अल्लाह फखर कर रहे हैं इस उम्मत पर, उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे अल्लाह फखर कर रहे हैं, क्योंकि जब इस उम्मत को बनाने का फैसला किया ना तो सारे फरिश्तों ने कहा अल्लाह हम काफी, अल्लाह हम काफी आपकी तस्बीह करने में इंसान बना इतनी जान इंफ्लर्ड खलीफा। सब लोगों ने कहा था कि आप इनको पैदा करें या कि फसाद पर करें। जब इस मजलिस में लोग देखते ना अल्लाह अल्लाह करने वाले, फिर अल्लाह फरिश्तों से कह रहे देखो देखो इनकी बीवी भी है, बच्चे भी हैं और जरूरियात भी हैं, सुबह से थका हुआ भी है बेचारा, ऐसे भी हो रहा है, ऐसे हो रहा है, कमर में भी दर्द है, लेकिन मेरी मोहब्बत में बैठा हुआ। तो फरिश्तों से पूछते हैं कि भाई क्यों कहाँ जा रहे हो, वहाँ फलान फलानी फलानी जगह पर बफरजोन में मंजूर साहब क्या मस्जिद हुई, क्या कह रहे बोलो। पहले तो उन्होंने दोषी पढ़ा, फिर खदम खाद्यान किया, फिर यासीन शरीफ पढ़ी, फिर ये किया, फिर एक साहब बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे, वो ये बात कह रहे थे अल्लाह का जिक्र क्या करो, क्या मांग रहे थे अल्लाह, वो कह रहे थे इसका मकसूद उनका ये था कि अल्लाह मुझे जन्नत दे दे, किस चीज से पना मांग रहे थे, अल्लाह मुझे जहन्नम से पना नसीब फरमाए। तो अल्लाह पूछता है उनसे कि क्या उन्होंने जहन्नम को या जन्नत को देखा है, तो नहीं देखा तो नहीं, और अगर देखते तो अल्लाह अगर वो जन्नत को देखते तो और ज्यादा शौक शौक से शौक से जिक्र करते, और अगर जहन्नम को देखते तो और पना मांगते इस मुसीबत में कहाँ अल्लाह, तो अल्लाह अलल ऐलान ऐलान करते हैं, फरिश्तों से ऐलान करते हैं, जाओ मैंने सबकी मगफरत कर दी, मेरे इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मैंने सब की मफरत कर दी। और फरिश्ता उसमें से कह रहा वो एक आदमी जो था ना वो जिक्र के लिए नहीं आया था, वो रिजवान साहब से मिलने आया था, तो रिजवान साहब के गवर्नर ने कहा भाई आज मंसूर साहब का मस्जिद वहाँ गए, उसने कहा मैं क्या इधर उधर फिरूंगा, चलो वहीं जाके बैठ जाता हूँ। तो उसका मकसूद मजलिस माना नहीं था, वो तो बस ऐसे ही उनसे मिलना था, उनसे कांध आ गई। तो शेख हदीस शरीफ के अल्फाज ये है कि उमुल जुलसा उला यश्का जलीस उमुल जुलसा उला यश्का जलीस, ये बैठने वाले ऐसे हैं कि इनके पास जो बैठ जाता है वो भी महरूम नहीं होता, उसको भी अल्लाह देते। मेरे भाइयों, मैं आज भी किसी से कह रहा था कि भाई हमारी मस्जिद से कल आखिर में, वो मुझे पूछा कब शुरू होगी कब खत्म होगी, मैंने कहा मगरिब बाद शुरू होगी, फिर हम दुरुस्ती पढ़ाएंगे, फिर ये होगा, फिर ये होगा, फिर नमाज पढ़ेंगे, फिर बयान होगा, फिर आखिर में खाना होगा, क्यों तुम खाने पे आ जाना यार, तुम आ जाना बस आ जाना। अरे मैं शुरू में आके चले आऊ, मैंने कहा शुरू में आ जाना 10 मिनट के लिए, चले तो नमाज के बाद आ जाना, जिक्र में आ जाना, दुआ में आ जाना, और आखिरी दर्जा खाने पर आ जाना, लेकिन आ जाना, कम से कम मजलिस वालों में तुम्हारा नाम तो आ जाएगा, तुम आगे बैठ तो जाओगे। तो ये वाली जो आज ये उमुल जुलसा उला यश्का जलीस, ये इस पर अल्लाह कहे जाओ जो इनके साथ बैठ गया उसकी भी माफ़ कर। इस मजलिस को मामले मत समझिए, इस मजलिस को मामले मत समझिए, ये जिक्र के हलके अल्लाह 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 रब्बुल इज्जत ने सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफा जिब्राइल को भेजा, जा जिब्राइल से कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो देखो मस्जिद में जो लोग बैठे उनको जाके बैठे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, देखा कुछ सहाबा बैठे, वो सहाबा उनको देख के खामोश हुए। अल्लाह ने पूछा कि तुम क्यों खामोश हो, क्या बात करे, क्या अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, अल्लाह की मेहरबानी है, अल्लाह ने हमें ईमान दे दिया, अल्लाह का एहसान अल्लाह नहीं करूँ, अल्लाह ने फरमाया वल्लाह खुदा की कसम के यही मकसद था, फिर कहा अल्लाह ये मकसद, फिर कहा अल्लाह ये मकसद, अल्लाह ने फरमाया मुझे तुम्हारी बात पर कोई शुबा नहीं था, मुझे तुम्हारी बात शुबा ही, लेकिन मैं अपने इत्मीनान के लिए बात कर रहा था कि अल्लाह ने जिब्राइल को भेजी कहा कि इस वक्त वो फरिश्तों पे फखर कर रहे हैं और ये कह रहे हैं देखो तुमने मना किया था इस इंसान को पैदा नहीं करो,
अल्लाह फखर कर रहे, अल्लाह ने फरमा दिया कि मुझे अंदर से खुशी हो रही है कि मेरी उम्मत में अल्लाह ने ऐसे लोग पैदा कर दिए कि जिनमें मुझे बैठने के लिए कहा जा रहा है, तुम जाओ जाके उनके साथ बैठो। इन मजालिस को मामूली मत समझिए, आप यकीन करें जहां जहां मजालिस हो रही है ना, जहां जहां लोग खाना खिला रहे हैं ना, अभी भी 10 आदमी 20 आदमी दे रहा भाई, वो 10 आदमी को खाने खिलाने की फजीलत बयान आई है, सुन ले जी। आपको रिवायत सुनाओ जी, एक आदमी था उसका मामूली था साबी का, तो वो रोजाना रात को एक आदमी को दो आदमी पड़ जाता खाने खिलाने के लिए रोजाना। अब वो रोटियां बीवी पका पका के देते, उस जमाने में चीजें तो था नहीं, लकड़ी पर उबलों पर रोटी पत्ती हुई, अब पका रहे पका रहे पका रहे खिला रही खिला रही खिला रही खिला रही एकदम तंग कल से मत लेके आना, क्या हर रोज आप किसी को उठा के लेकर आए जो मैं खाना पका दूंगा क्या। उसने जाके अल्लाह के रसूल से कसम से कहा कि ऐसे से मसला है, अच्छा उसे कहो कल अल्लाह के रसूल तुम्हारे घर खाने पर आना चाहता है, ठीक है ठीक है ठीक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन खाने पे चले गए। अब जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने पर गए, खाना वाना खाया, जो खाना खा के निकलने लगे तो उससे कहा कि अपनी बीवी बुलाओ मुझे घर से बाहर तक, खुदा हाफिज़ कहे उसके खुले में लगा, मफहूम बता रहा हूँ वो, ठीक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर जब निकलने लगे तो जब उसकी बीवी आई खुदा हाफिज़ कहने के लिए, तो उसने अजीब मंजर देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बेंता सांप बिच्छू और पतनी क्या क्या मखलूकात, जिन भूत परी पतनी क्या क्या अल्लाह के रसूल के पीछे। अब वो देख लिया अपने आपसे सांप भी है बिच्छू भी है, अच्छा भाई ठीक है खोला। उससे अपने शोर से कहा वासन वासन जी जी बताइए बताइए, अल्लाह के रसूल के पीछे ये है ये है ये है ये है ये है। उस साहबी ने अल्लाह के रसूल से क्या कहते तो ये कह रही, कहा बस उससे कहो ये जो तुमने खाने खिलाया ना, तुम्हारे घर में खैर कुछ नहीं है, किसी के घर में खैर कुछ नहीं है। जो आदमी किसी को अपने घर में खाना खिलाता है, ये सारी उसकी घर की बलाएं वबाएं मुसीबतें सब निकाल देता है, ये बताना मकसूद है। हाँ लोग कहते हैं अबे का मस्जिद होती है उसमें खाने की क्या जरूरत है, अबे गधे तुझे क्या मालूम खाने की क्या जरूरत है, तुझे क्या मालूम भाई, तू तो अपना माल खर्च करना चाहते ही नहीं ना, एक हम तैयार कर रहे हैं मंजूर साहब को यार खाना खिलाओ हमको यार 20 आदमियों को, मंजूर साहब अपनी बीवी को तैयार कर रहे हैं, इतना सारा पालक लगा रहे थे छलझल लगा रहे थे काटते रहे, और 3 घंटे तक बेचारी पालक काटती रहती, ऐसे में उसके जन्नत के जाने का सबब कैसे बनेगा। मंजूर साहब ने पैसे दे दिए काम, ये थोड़ी है उसको भी जन्नत में ले जाना अपने साथ। खाना खिलाने की फजीलत ये भी है, जब तुम किसी को खाना खिलाओ तुम्हारे घर से जितनी मुसीबतें बलाएं हाँ वो सब निकल जाती हैं, वो सब निकल जाती है। लोग कहते हैं वो मस्जिद होती है उसमें खाने की क्या जरूरत है, तू मत खा खाना भाई हम तो खाएंगे। कल मेरी वहाँ मस्जिद थी अलेवन बी में जब मैं रहते था मस्जिद आयशे में नमाज पढ़ाया, वहाँ का एक आदमी गुलिस्तान जोर में शूट हो गया, 5 साल के बाद उसने मुझे 6 साल के बाद एक महीना पहले फ़ोन किया कि मैं आपसे मिलना चाह रहा हूँ ये आप, मैंने कहा भाई कौन है आप, उसने कहा वो मैं अलेवन बी में रहता था और आप मेरे घर में 2 मरतबा बयान के लिए आए थे, मैं याद आ गया उनसे, बताओ बताओ मसला क्या, मैं आप मिलना चाह रहा हूँ। मैंने कहा वहाँ मेरी मस्जिद से भी तो आ जाए, आ गया वहाँ मुझसे कहने का कि आप मेरे घर में खाने पर आ जाए, मैंने कहा खाना लेकर के मस्जिद रख लूँ अल्लाह भी जाए खाने में, हम तो खाना चाहते ऐसे हो। आपको सिर्फ बताने का मकसद मेरा ये है कि ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह है
ये मामूली चीज नहीं है। ये दिल को जैसे जैसे हाथ अगर गंदा हो जाए उसको कैसे साफ करते हैं, हमारे शेख रामानंद फरमाया करते थे, मिट्टी अगर लग गई हाथ धो लो साफ हो जाए, अगर कोई चिकनाहट लगे तो साबुन से धो लो साफ हो जाए, अगर कहीं पेंट वेंट हो रहा है तो फिर साबुन से साफ नहीं होगा, फिर पेट्रोल मिट्टी का तेल साफ हो जाए। और मैं जिस सही से ये हाथ पैर गंदे होते हैं ऐसे दिल भी गंदा हो जाता है, दिल कैसे गंदा हो जाता है, किसी की गीबत सुन ली, किसी की गीबत कर दी, किसी को देख के हसद पैदा हो गया, ये इनसे कोई गुनाह हो गया आंख से कान से जुबान से, तो जब इंसान एक गुनाह करता है तो एक दिल पे धब्बा लग जाता है। अगर आदमी उसको तोबा कर ले माफी मांग ले मसाद, लेकिन अगर ऐसा ना करें तो धब्बे भी धब्बा लगता रहे, और एक बहुत जाते कि वो दिल बिल्कुल सिया हो जाता है। अब उसको कितने सच बात बताओ उसकी समझ आई है। आप देखिए बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं कि उनको कितने भी समझाने की कोशिश करो उनका दिल इतना पक्का हो जाता है कि वो हिलने के लिए तैयार नहीं होते। बुखारी की रिवायत है अला इन नफिल जसद लमज़गा इज़ा सलाहत सलाहत जसद कुल वइज़ा फसदत फसद जसद कुल अला वही अक़ल। तुम्हारे जिस्म में एक लोथड़ा है, अगर वो सही हो जाए तो तुम्हारा सारा जिस्म सही हो जाए, और अगर वो खराब हो जाए तो तुम्हारा सारा जिस्म खराब हो जाएगा। पर मैं अला वही अक़ल वो तुम्हारा दिल है। सहाबा ने अल्लाह के रसूल से पूछा कि इसकी सफाई का तरीका क्या है, इसका एक ही तरीका है لا إله إلا الله. हमारे यहां बैठने का भी मकसूद असली है, सारे आमाल हमने किए अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे शेख रमान फरमाया करते थे कि ये मजलिस करने की है, सुनने की कम है करने की ज्यादा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इशा की नमाज के बाद से एक घंटे तक मामूलात होते रहे। अब आधा घंटा पौन घंटा बाद भी हो गई, अब फिर जिक्र करेंगे, फिर दुआ करेंगे, और दुआ जो है दुआ मुख्य इबादत, सारी इबादत का मगज दुआ है, और जिक्र मकसूद असली। हमारी मजलिस का मकसूद असली जो है वो जिक्र। अल्लाह मुझे भी आपको भी अमल की तौफीक नसीब करे, अपना मामूल बनाए कम से कम 5000 दफा रोजाना दुरूशरीफ पढ़ा करें, कम से कम दर्जा ही है। और सबसे आसान दुरूशरीफ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और कोई पढ़े अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद। आप यकीन करो, आप करके देखो, मैं आपको यकीन से कह रहा हूं, आप गाड़ी चलाने जाओ अपने ऑफिस से, वो काउंटर आजकल चले ना, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, गाड़ी चलाते हो अपने ऑफिस पहुंचोगे 2000 बजे। कोई आदमी मोटरसाइकिल भी आ रहे हैं अनगिनत काउंटलेस, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्म। एक अल्लाह वाले की अजीब बात है जी, तालिबान शेख सादी ने इसे लिखा है कि एक औरत गई सब्जी खरीदने के लिए, सब्जी वाला लड़का जो था ना उस लड़की से बात करते करते उस पर आशिक हो गया। अब उसने कहा अच्छा ये दे दो, वो लड़की से बातें कर रहा है सब्जियाँ रहती है, तो उसमें आखिर में उस लड़की ने कहा, उसने कहा भाई कितने पैसे हुए हैं, अबे छोड़ो भाई हिसाब किताब क्या करना है भाई, मुझे तुमसे मोहब्बत है, जाओ ऐसे ले जाओ। जी नहीं समझ आ रहा, अबे भाई दुनिया की मोहब्बत में हिसाब किताब नहीं होता, ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अल्लाह इतनी हजार दफा कह रहे तो अल्लाह के लिए क्यों गिन गिन कर पढ़ता है, बगैर हिसाब किताब काउंटर की जरूरत नहीं है, बस अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाह अब मोटरसाइकिल बैठे हुआ अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद, काउंटलेस
अल्लाह को क्यों गिन गिन के बता रहा मैंने 5,000 रुपया पढ़ा? ये तो मैं आपको समझाने के लिए क्या, दुनिया की मोहब्बत में भी हम ये कहते हैं किसी बाजी को जाए और बीवी बेश आए या ना आए वो वैसे ही तुम्हारे ऊपर सारे पैसे निकलवा देगी, ज्यादा बात की सवाल नहीं करो कितने बजे मैंने खर्च किए करिए हाँ बड़ी और दे दो 50,000 हाँ ले लीजिए ले लीजिए ले लीजिए। अल्लाह कैसा करीम है यार, अल्लाह ने क्या क्या नहीं दिया हमें। وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, उसके लिए काम कर रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, हजरत मैंने आज 2,000 रुपए कह दिया, हजरत आदमी ने 5,000 रुपए कह दिया, हजरत मेरी है। अबे भाई अल्लाह के बंदे काउंट लेस, ये तो मैं आपको कम से कम दर्जा बता रहा हूं, 5,000 दफा दुरूद शरीफ अर्ज पढ़ा कर फिर देखे कैसे अल्लाह की रहमत बरसती है। एक दफा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ो एक दफा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद एक दफा, अब हुआ क्या इसे आप देखो क्या हुआ इसे, पढ़ा आपने किस बेद जब शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना, अल्लाह फरमाए तुम्हारे 10 गुना माफ, 10 नेकियां लिखी गई, 10 दर्जे बुलंद हो गए, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। उसका भी फायदा हमें ही हो रहा है, अगर आप 5,000 पढ़ना शुरू कर दें, 5,000 को 10 से मल्टीप्लाई कर लो भाई कहां जाएगी फिगर, इतने गुना माफ, इतनी नेकियां बुलंद बढ़ गई आपके अकाउंट में, इतने दर्जे बुलंद, ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। इस जिक्र को समझें समझे, आप यकीन करें जब तक कुरान मजीद में एक आयत 19 के बारे में 90 के बारे में आती है कि जब भी इंसान बचे इन्नल्लज़ीन तक़व इज़ा मस्सहुम ताइफ़ुन मिनश्शैतान, ये जैसे हाथ मस करते ऐसे शैतान ना हर वक्त हमारे साथ लगा है, तज़क्करू अल्लाह अल्लाह, बस ये आपने जिक्र शुरू किया शैतान भागे, शैतान भागे, ये पूरी जमात है, अल्लाह ने शैतान पूरी जमात है वो लगी भी है इंसान के पीछे कि किस तरीके इसको मैं अल्लाह के जिक्र से गाफिल कर। कुरान मजीद तो यहां तक कहता है वही मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क्कहून तस्बीहा, कोई शे ऐसी नहीं जो अल्लाह का जिक्र ना करती, बस आज से तय करें, आज से तय करें अपना मामूल खुद तय करें, और जो लोग रिटायर है ना उनके भी ज्यादा अच्छा मामूल, दूसरे चक्कर में ना पड़े तो मैं ये कर लूँ मैं वो कर लूँ मैं वो कर लूँगी, छोड़े उसको तो मामूल बने, 5,000 दफा दरूद शरीफ दरूद इब्राहिमी, 5,000 दफा अस्तगफार अस्तगफुरल्लाह नहीं अस्तगफुरल्लाह अलअज़ीम الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه 5,000 دفعه سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر لا اله الا الله ज्यादा मत पढ़ना भाई इसकी मैं तो याद नहीं था 14 बार 2 से 2 पढ़ना काफी 1 से 12 रोज पढ़ो रोजाना 7 तस्बीह पढ़ो अपने वक्त को कीमती बनाओ अपने वक्त आप यकीन करो जब आप ये सारे अमल करते रहोगे ना जब मौत का वक्त आएगा ना तो अल्लाह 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 करते जाने का जाएगा और अगर आपने ऐसा न किया ना तो जो खबर में सवाल होने वाला है ना रब मन रब तो रब्बी अल्लाह नहीं निकलेगा रब्बी अलमाल निकलेगा अगर दुनिया में मौत तक यही फिक्र होने वहां में मकान मिल जाए वहां प्लॉट मिल जाए वो गाड़ी मिल जाए मेरे बैंक में अकाउंट में पैसे आ जाए वो ये हो जाए वो हो जाए वो हो जाए तो रब्बी अल्लाह के बजाय रब्बी अलमाल निकले और रब्बी अलमाल निकला नहीं तो फिर जो काम होगा ना आपके साथ मेरे साथ अल्लाह अल्लाह ही बात लेकिन ये मुझे यकीन है अल्लाह की जात से यकीन है जो लोग जिक्र की मजलिस में आए थे अल्लाह बड़े करीम है एक दफा नाम आया ना किसी का आजकल वो इमरान खान बहुत ज्यादा स्कूटी का ना एक दफा नाम आया ना किसी का किसी गलत काम में तो वो 10 साल बाद पकड़ा जाए
अल्लाह के बाद भी जिसमें एक दफा नाम चला ना यार ये बंदे जिक्र की मस्जिद में आते हैं अल्लाह उस दिन पकड़े हुआ याद रहे जाने दो जाने दो जाने दो ये मस्जिद में आते लेकिन अल्लाह करीम का मतलब ये कतई तौर पर नहीं क्या अल्लाह के साथ ठीक है अल्लाह मेरी भी आपकी भी सलाह फरमा लें हमारी मस्जिद के जो आखिर होता है वो हम 5 मिनट का जिक्र करते हैं फिर इंशाल्लाह जो है अल्लाह मुझे भी आपको भी अमल की तौफीक नसीब करे। आमीन।